ये एक ऐसा जवान है जो कई दुश्मनों से अकेला भिड़ गया और केवल 24 साल की उम्र में भगवान के पास चला गया। ये है सरबजीत सिंह। जब ये जवान 20 साल का हुआ तो आर्मी की खुली भर्ती पंजाब रेजिमेंट में नंबर आ गया। सरबजीत ने अपने बड़े भाई को देखकर इंडियन आर्मी को ज्वाइन किया था। इस जवान की पोस्टिंग जम्मू कश्मीर की रजौरी में लगी थी। 14 जनवरी 2022 LOC कश्मीर में सरबजीत को कुछ दुश्मनों की आवाज सुनाई दी। तुरंत ये जवान अपने साथियों के साथ दुश्मनों से भिड़ गया। आमने सामने की जंग में एक वीर योद्धा की तरह लड़ते हुए हमारा 24 साल का ये शेर अमर हो गया। उत्तर प्रदेश के बहराइच के इस वीर योद्धा को आर्मी के साथ साथ पूरे देश ने सल्यूट किया है।